हेलो गाइज, मेरा नाम जीव है। मुझे खाना बनाना बहुत पसंद है, तो दिस इज़ दी पार्ट 2 ऑफ माय गार्डन। तो सुबह सुबह ही माली अंकल आ गए थे और उनके पास बहुत ही सुंदर सुंदर फ्लावर्स थे, जैसे कि मैंने पहले आपको धनिया, पालक, मेथी ये सब दिखाया था। तो अब आज के दिन हम लगाएंगे न्यू प्लांट्स। तो माली अंकल सुबह सुबह ही आ गए थे और उनके पास बहुत सारे फ्लावर्स थे जिनकी सारी इन्फॉर्मेशन उन्होंने हमें दी, और उसके बाद हमारे पुराने और टूटे हुए पौधे हमने निकाल दिए थे और जो ख़राब हो गए थे वो भी, और उनकी जगह ये नए नए सुंदर सुंदर फूल लगाए थे। और इस प्लांट की खासियत थी कि इसमें जो भी फूल लगेंगे वो बहुत ज़्यादा खुशबूदार होंगे, और ये तो ऑल सीजन प्लांट्स ही थे। तो ये वाला फ्लावर भी मुझे इतना सुंदर लगा कि मुझे लगा ये तो यार बीजना ही चाहिए। तो बस गाइस, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।